ਇੱਥੇ ਜਾ ਕੇ ਚੈੱਕ ਕਰ ਲਿਆ ਉਹ ਠੀਕ ਹੈ ਇੱਥੇ ਦੋ ਸਾਰੇ ਅੱਛਾ ਅੱਛਾ ਲਾਲ ਨੇ ਪਾਈ डालो लाल नाम क्या ये मतलब अरे लाल हैं अरे अच्छा सही है ये टेक्निकल लाल हां हां सही तो ये मतलब क्या क्या नाम से पढ़ना है अच्छा ना हां वो ये बढ़िया यार ओके अच्छा ठीक है ज्यादा यार कहीं नहीं अच्छा अच्छा सही है और ये अच्छा सही है मैं बना के क्या दो दादा दे हो जाता है बोला दिला माउंट ट्रेनिंग सेकंड देखा था मुसलमान में दाऊद हां क्या था पूरा कर लो डॉक्टर देखो नहीं हां जी